फसल काटने के लिए आजकल कंबाइन हार्वेस्टिंग मशीन खूब इस्तेमाल की जाती है क्योंकि ये सारा काम खुद ही कर देती है। ये फसल को काटती है और फिर अपने आप ही दाने और भूसे को अलग अलग कर देती है। लेकिन आखिर ये ऐसा करती कैसे है? तो देखिए, इस मशीन का सबसे अगला पार्ट है कटर बार, जो कि अपने ब्लेड से फसल को काट कर इस चक्के पर डाल देती है, जिसे रील कहते हैं। फिर ये रील फसल को अंदर की ओर धकेलता है। इसके बाद ओगर फसल को कन्वेयर बेल्ट पर डाल देती है। इसके बाद 3 लगे थ्रेसिंग सिलेंडर फसल को अच्छे से पीट पीट कर दाने और भूसे को अलग अलग कर देते हैं। फिर सामने लगा ब्लोवर और नीचे लगी जाली भूसे को बाहर की ओर धकेल देती है और नीचे रह जाता है दाना, जिसे कि स्टोर बॉक्स में स्टोर कर लिया जाता है। फिर पूरा भरने के बाद ट्रक ट्रॉली में डालकर भेज देते हैं।